چاہتا یہ ہوں کہ اس وقت اب اسے بلا لوں جو بالکل یہ ثابت کر دے کہ یہ مائک صحیح ہے یا غلط، کیونکہ میری فہرست میں بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو اس مائک کو صحیح یا غلط ثابت کرنے کے لیے میں اردو دنیا کی ایک بہت ہی مشہور و معروف شاعرہ کو آپ کے بیچ بلانے جا رہا ہوں۔ اتنی تاخیر سے مت مل کے ہمیں صبر آ جائے اور پھر ہم بھی نظر تجھ سے چرانے لگ جائیں۔ آج شاعرات کی عجیب سی کشمکش ہے کہ وہ اس طرح کے شعر کہنے پر مجبور ہو گئی ہے کہ میں یہ بھی چاہتی ہوں تیرا گھر بسا رہے اور یہ بھی چاہتی ہوں کہ تو اپنے گھر نہ جائے۔ آج کے عیسائی لہجے میں شاعرہ آج کی خاتون کے جذبات اور احساسات کی ترجمانی کرتی ہے۔ مائک کا ٹیسٹ ہمیں کرنا ہے تو ایک بالکل چاچا پرکھا گلا جس کو برف کی سلی پر کھڑا کر دیا جائے، اس کے بعد بھی وہ مائک کو چیک کر کے بتا دے۔ ایسے ویل ٹیسٹڈ 24 کیرٹ کے گلے کو بلانے جا رہا ہوں اور آواز دینے جا رہا ہوں محترمہ نکہت امروہوی کو کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ بھائی میرے اٹھ کے بیٹھ جا یار، یہ لیٹو مت، اس عمر میں اگر تم اتنی جلدی لیٹ جاؤ گے تو تمہاری شادی میں بڑی دقت آنے والی ہے۔ لوگ کہیں گے کہ جو نوجوان 4 گھنٹے کے مشاعرے میں سیدھا نہیں بیٹھ پایا وہ زندگی میں کیا اکھڑے گا، مطلب کیا کر لے گا بھائی، یہ ایسا نوجوان کیا کرے گا، کیا دکھائے گا، کیا کر کے دکھائے گا۔ تو اس لیے آپ کو یہ ثابت کرنا ہے کہ آپ ٹھیک ٹھاک طریقے سے مشاعرے میں بیٹھ سکتے ہیں۔ مشاعرہ جیسا میں نے پہلے عرض کیا، آگے بڑھ رہا ہوں اس لیے نکہت امروہوی کو بلا رہا ہوں، تالیوں کی گونج میں استقبال کیجئے۔ اور ان کو بلاتے وقت میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ بھرپور طریقے سے اپنا کلام سنائیں۔ محترمہ نکہت امروہوی، حاضرین محفل السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، سلامت رہیے آپ سب۔ ایک عرصے کے بعد میری آپ کے دیار میں حاضری، زکی بھائی، سید حسین بھائی اور ندیم صاحب کی شکر گزار ہوں کہ تقریباً 15 سے 16 برس کے بعد، سالوں کے بعد میری یہاں پر حاضری ہو رہی ہے۔ کفیل بھائی تشریف رکھتے ہیں بھائی، میرا تعلق امروہہ سے ہے، امروہہ کی ایک ادبی شخصیت جو مصافی کی سرزمین ہے، وہاں سے آبرو غزل مہکش امروہوی صاحب، خورشید حیدر صاحب، کنور جاوید صاحب اور دیگر شعراء اکرام، بڑے بھائی محشر آفریدی صاحب، عادل رشید صاحب، سبھی تشریف رکھتے ہیں۔ میں 4 مصرعے پڑھنا چاہتی ہوں، کوشش کرتی ہوں۔ دیکھا تمہاری سانس پھول رہی ہے، ذرا سانس لے لو۔ میں تب تک آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ شاعرات کو مشاعرے کے مائک پر آ کر کبھی یہ نہیں بتانا چاہیے کہ اس شہر میں اب سے پہلے کتنی سال پہلے آئی تھی، اس سے لوگ عمر کا اندازہ لگانے لگتے ہیں۔ یہ کوئی بھی گڑبڑ نہ ہو اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ ہاں بھائی اس سے پہلے بھی آ چکے ہیں ہم، اتنا کافی ہے۔ کوئی بات نہیں، آپ مجھ سے 10 سال بڑے ہیں، آپ 50 بھی کہیں گے تو میں اس کو بھی ایکسیپٹ کر لوں گی۔ میں پڑھتی ہوں آپ سبھی کی خصوصی توجہ چاہتی ہوں، کیونکہ 15 سال پہلے جو میں نے مشاعرے یہاں پڑھے ہیں اس میں داد و تحسین کی صدایں بلند ہوتی ہیں، آوا کی آوازیں نکلتی ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ سب شرکت کریں، سماعت کیجیے گا۔ 4 مصرعے پڑھتی ہوں، اس کے بعد ایک مکمل غزل، کوشش کرتی ہوں۔ بتایا جا رہا ہے کہ مائک خراب ہے اور کچھ لگ بھی رہا ہے، تو سماعت کریں آپ۔ اجازت ایک بار اجازت، آپ لوگ مجھے ذرا زوردار تالیاں بجا کر بتائیے، بہت بہت شکریہ۔ اتنی کم تالیاں بجائی ہیں کہ میرے بال بچے بھی نہیں پل سکیں گے، بہت بہت شکریہ۔ پھر بھی پڑھتی ہوں، سنیے گا۔ کہ مرجھائے کوئی پھول تو گلدان رو پڑے، اگر میری بات صحیح ہے جیسا کہ ندیم صاحب نے بتایا تھا کہ ہاں بیچ بیچ میں ہمارے ہندو بھائی بھی تشریف رکھتے ہیں، تو میں پڑھنا چاہتی ہوں اور آپ سبھی کی تالیاں اٹھیں، آپ سبھی کی دعائیں مشتق ہیں۔ سماعت کیجیے گا۔ ایک نام
जिन्होंने मुझे सबसे पहले बिस्वा में मेरी हाजिरी कराई, फारूक सरल साहब। बहरहाल अगले मुशायरे में जब सैयद हुसैन साहब इस मुशायरे को कराएं तो उनको जरूर बुलाएं। मैं पढ़ती हूँ, सुनिएगा। कि मुरझाए कोई फूल तो गुलदान रो पड़े, एक शख्स मारा जाए तो संतान रो पड़े। मुरझाए कोई फूल तो गुलदान रो पड़े, एक शख्स मारा जाए तो संतान रो पड़े। ऐसी फसा बना मेरे देशवासियों, ऐसी फसा बना मेरे देशवासियों, हिंदू का घर जले तो मुसलमान रो पड़े। बहुत बहुत शुक्रिया आपसे। जी मैं पढ़ती हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश, बहुत मोहब्बत। बहुत शुक्रिया, मैं पढ़ती हूँ, आपका हुक्म है, आपके हुक्म की तामील में मैं पढ़ती हूँ। बहुत शुक्रिया। कि मुरझाए कोई फूल तो, कहा जा रहा है कि माइक खराब है मगर माइक बहुत अच्छा है। अरे वाह, तो एक बार जोरदार तालियां तरह माइक वाले भैया के लिए बजा दीजिए। पढ़ते हैं ये ना, हाँ पूरे गुलदान है ये। कफील भाई, मैं इतनी भी बूढ़ी नहीं हूँ कि वो मेरे बच्चे हो सके। बेशक मैंने उनकी सरपरस्ती में, कफील साहब की सरपरस्ती में मुशायरे पढ़े हैं। मैं पढ़ती हूँ दोबारा से, आपका रद्द अमल उसी तरह से आना चाहिए, उसी तरह से दुआएं मुझ तक पहुंचनी चाहिए। पढ़ती हूँ, सुनिए। इरशाद। के मुरझाए फूल तो गुलदान रो पड़े, एक शख्स मारा जाए तो संतान रो पड़े। ऐसी फजा बना मेरे देशवासियों, ऐसी हिंदू का भय जले तो मुसलमान रो पड़े, हिंदू का भय जले तो मुसलमान रो पड़े। चार मिसरे अगर आपकी इजाजत हो तो अपने हिंदुस्तान के हवाले से। इरशाद इरशाद इरशाद, सवाद की जगह पढ़ते हैं। इसी जमीन इसी आसमां की बेटी हूँ, इसी जमीन इसी आसमां की बेटी हूँ। ये खुश नसीबी है मेरी यहाँ की बेटी हूँ, ये खुश नसीबी है मेरी यहाँ की बेटी हूँ। मैं क्या हूँ कौन हूँ इसे यही बहुत है कि हिंदुस्तान की बेटी हूँ, यही बहुत है कि हिंदुस्तान की। क्या कहना निकट, वाह वाह वाह। और चार मिसरे इसी तरह के पढ़ूं अगर इजाजत हो। मैं अपने तिरंगे के हवाले से चार मिसरे पढ़ती हूँ, उसके बाद एक गजल समाप्त की जाएगा। जी जी जी। कि मेरा तन मन ही क्या जान कुर्बान है, मेरा क्या तन मन ही क्या जान कुर्बान है। इससे उल्फत मेरा निस्फ ईमान है। मुझे बताने की जरूरत नहीं है मगर मैं फिर भी जो मेरे छोटे हैं मैं उनको बताना चाहती हूँ कि निस्फ के मानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अपने मुल्क से मोहब्बत करना हमारे ईमान का हिस्सा है। मैं पढ़ती हूँ, सवाल कीजिएगा बतौर खास। कि मेरा तन मन ही क्या जान कुर्बान है, इससे उल्फत
किस्मत मेरा निस्फ ईमान है, मेरा तन मन ही क्या जान कुर्बान है, इससे उल्फत मेरा निस्फ ईमान है। मैं तिरंगे को झुकने न दूंगी कभी, मैं तिरंगे को झुकने न दूंगी कभी, ये तिरंगा वाह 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 बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश, क्या कहना, वाह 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 वाह। कि मेरा तन मन ही क्या जान कुर्बान है, क्या कहना, क्या कहना, वाह। इससे उल्फत मेरा निस्फ ईमान है, मेरा तन मन ही क्या जान कुर्बान है, इससे उल्फत मेरा निस्फ ईमान है। मैं तिरंगे को झुकने न दूंगी कभी, मैं तिरंगे को झुकने न दूंगी कभी, ये तिरंगा मेरे मुल्क की शान। वाह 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 बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ से गजल के चंद अशआर आपके खिदमत में पेश करती हूँ। आपने मोहब्बत की शायरी सुनी, मगर मैं एक मतलब और सिर्फ दो शेर पढ़ूंगी। नहीं, निकट आपने कई शेर अभी तक सुनाए हैं, इसमें हिंदू मुस्लिम दोस्ती के शेर सुनाए आपने, हमारे मुल्क की गंगा जमुनी तहजीब का जिक्र किया, मुल्क के तिरंगे का जिक्र किया, सारी बातें आप कर चुकी हैं। अब हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में मोहब्बतों के कुछ अच्छे दिन भी गुजरे होंगे, जरा उनका जिक्र भी करें, ताकि ये जो नौजवान बेचारे इंतजार कर रहे हैं, इनके मतलब की भी कुछ बात हो जाए। अगर मैं आपकी पैरवी कर रहा हूं तो जरा मेरे साथ तालियों के साथ, तालियों के गड़गड़ाहट में निकट अमरोही को बताइए क्या आप उन्हें सुन रहे हैं और उन्हें क्या पढ़ना है। नदीम साहब, जब अभी तक अच्छे दिन नहीं आ सके तो मेरी जिंदगी में अच्छे दिन कहां से आए होंगे। और फिर वैसे भी आपको बीच बीच में बोलने की आदत है, जिनको घर में नहीं बोलने दिया जाता उन्हीं को निजामत करने के फराइज अंजाम दिए जाते हैं। मैं पढ़ती हूँ एक नई गजल के चंद शेर पढ़ती हूँ, हालांकि मुझे मेरी माए बहने बहुत यहाँ पर बैठी हुई हैं, कसीर तादाद में हैं। मैं मुझे हुक्म हुआ था, मेरी एक गजल है बेटी, मुफलिस बेटी, उसको पढ़ने का हुक्म हुआ था, मगर बात आपने कहीं और मोड़ दी है, तो मैं नई गजल के चंद अशआर आपकी खिदमत में पेश करती हूँ। समाप्त कीजिएगा, कहीं लगा कि आपका रद्द अमल नहीं आ रहा है, आपकी वहां से आवाजें मुझ तक नहीं आ रही हैं, तो मैं इंशाल्लाह फिर दूसरा कुछ सुनाऊंगी, पढ़ती हूँ, सुनिएगा। इरशाद। रास्तों का गुबार देखूंगी, समाप्त कीजिएगा। अच्छी अच्छी गजल है, अच्छी गजल है। कि रास्तों का गुबार देखूंगी, रास्तों का गुबार, रास्तों का गुबार देखूंगी, मैं इंतजार देखूंगी, मैं तेरा इंतजार देखूंगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, वाह वाह वाह। ये शेर बतौर खास समाज की जगह पढ़ती हूँ कि अपनी तस्वीर भेज दे मुझको, अपनी तस्वीर भेज दे, शिरकत की जगह पढ़ती हूँ, अपनी तस्वीर भेज दे मुझको, मैं तुझे बार बार देखूंगी। वाह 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 वाह। अपनी तस्वीर भाई, बहुत अच्छा है, बहुत बहुत शुक्रिया, नवाजिश, मोहब्बत है आपकी, शुक्रगुजार हूँ, समाप्त कीजिएगा। कि अपनी तस्वीर भेज दे मुझको, क्या कहना, क्या कहना, अपनी तस्वीर भेज
मैं तुझे बार बार देखूंगी। वाँ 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 वाँ। और बतौर खास ये शेर पढ़ना चाहते हैं उस इर्शाद, इर्शाद, इर्शाद। कि कुछ तो तन्हाई में कमी आए, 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 छेड़ कर दिल के तार देखूंगी, छेड़ कर दिल के तार देखूंगी। और एक कैफियत को बयान करना चाहती हूँ, हो सकता है कि किसी ने कागज पे पहले दिल बनाया हो और उसमें फिर तीर को बेवस्त कर दिया हो। मैं पढ़ना चाहती हूँ एक शेर, अगर शेर हुआ हो तो आप सभी की मोहब्बतें चाहती हूँ, दुआएं चाहती हूँ समाज के जरिए। क्या कागज पे दिल बना, पहले कागज पे दिल बनाऊंगी, वाह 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 वाह, पहले कागज पे दिल तीर फिर दिल के पार दे। वाह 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 वाह, वाह वाह, बहुत मोहब्बत है कि आप लोगों को भी जागे। जी मैं पढ़ती हूँ, जी मैं पढ़ती हूँ, बहुत शुक्रिया भाई साहब। इधर इधर दे दो, इधर दे दो मुझे। पहले कागज पे दिल बना, फिर दिल के पार देखूंगी। क्या कहना, क्या कहना। और ये शेर भी समाप्त कर लीजिए, पढ़ते इर्शाद, इर्शाद, इर्शाद। कि आज फिर गुलशन-ए-मोहब्बत में, आज फिर गुलशन-ए-मोहब्बत में, आज फिर गुलशन-ए-मोहब्बत बाहर देखूंगी, तेरे गम की बाहर देखूंगी। शेर आखिर पढ़ती हूँ समाज। इर्शाद, इर्शाद, इर्शाद। के दिल के टुकड़े सजा के पलकों पर, दिल के टुकड़े सजा के पलकों पर, दिल के टुकड़े निकट साहिबा बहुत अच्छा माशाल्लाह पढ़ रही हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि बिस्वा के कई लोगों ने मुझसे ये फरमाइश की है कि मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि आपका एक शाहकार गीत है, अरे बाबा ना, बहुत सारे लोग वो गीत आपका सुनना चाहते हैं। आज के खातून के जज्बात और एहसास की तर्जुमानी करने वाला वो गीत, अगर आप वो गीत सुना दें तो आपकी बड़ी नवाजिश होगी। मैं नदीम साहब सुनाना तो मैं कुछ और चाह रही थी, क्योंकि अभी एक पर्ची मेरे पास आई है, मगर अगर वक्त मिला, क्योंकि आपका हुक्म है, इस गीत को कितने लोग सुनना चाहते हैं, मैं चाहती हूँ कि उधर मुझे हाथ उठा के बताएं, क्योंकि यूट्यूब से बहुत सुन चुके हैं उस गीत को। नहीं नहीं, ये यूट्यूब के चक्कर में नहीं है भाई, देखो शर्मा के हाथ में तो अगर सुनना चाहते हो तो बताओ, कितने लोग सुनना चाहते हैं पता है, ये देखो सब सुनना चाहते हैं। चलिए बहुत कम हाथ उठे हैं। उसके अलावा मैं एक नज्म पढ़ रही हूँ इस इन दिनों, माँ के हवाले से नज्म है वो, अगर आप सुनना चाहते हैं तो एक बार मुझे जोरदार तालियां बजा के, बल्कि हाथ उठाकर बुलंद करके बताएं, क्योंकि नदीम साहब का हुकुम है तो पीछे भी हमारे जो सीनियर शोरा इकराम हैं जी, इंशाल्लाह फिर कभी सही। मैं पढ़ती हूँ समाप्त कीजिएगा। इर्शाद, इर्शाद। गीत का उन्वान जो है
वो भूमिका कुछ इस तरह है, आप सुनते हैं अरे रे बाबा ना बाबा। बहुत सारी शिकायतें होती हैं मोहब्बत के हवाले से कि हाँ के लड़कियां धोखा देती हैं या आदमी धोखा दे दिया करते हैं, मगर कौन किसको धोखा दे रहा है वो ये गीत मैं आपको सुनाती हूँ, आपको खुद पता चल जाएगा। जी जी जी। आपने खामोशी इख्तियार की तो मैं समझूंगी कि जहाँ पानी जो है वहीं गिरा जाकर, तो मैं पढ़ती हूँ। भाई देखिए, आपने आपको अच्छा खासा गीत सुनाने के लिए मैंने कहा, आपने बहस शुरू कर दी। आपने कहा लड़कियां धोखा देती हैं, लड़के धोखा देते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि पबजी खेलते खेलते हमारे इधर से एक उठा, एक लड़की उधर से इधर आ गई। फेसबुक खेलते खेलते एक लड़का उधर से उठा, एक लड़की इधर से उधर चली गई। अब बताओ लड़की ने धोखा दिया या लड़के ने? दोनों ने एक दूसरे को दिया। ये सबसे बड़ी बेवकूफी उन दोनों ने की, मगर हम जैसे भारतीय नारी कोई होती तो इस तरह का गड़बड़ नहीं करती। गड़बड़ नहीं करती हूँ, नहीं ऐसा कदम होता। शायद हो सकता था वो जो पबजी खेलते खेलते यहाँ तक आई हैं, उन्हें भी अच्छी दर्शगा उनका घर नहीं मिला, और जो यहाँ से गई है उसको भी अच्छी दर्शगा उसका घर नहीं मिला। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब पढ़े लिखे लोग हैं। बहरहाल मैं पढ़ती हूँ, उन्हीं के हवाले करती हूँ इस गीत को, और बाकी नदीम साहब संभाल लेंगे समाज की जगह पढ़ती हूँ। कि मैं तुझको सिखाऊं प्यार, अरे रे बाबा ना बाबा। अब आप इतने सोच में क्यों गुम हैं? आप जागिए थोड़ा सा। आपने इस गीत की फरमाइश की है तो ये पूरे का पूरा गीत इन्हीं को समर्पित कर देती हूँ। जी जी। कि मैं तुझको सिखाऊं प्यार, अरे रे बाबा ना, मैं तुझको सिखाऊं प्यार, अरे रे बाबा ना बाबा। कोशिश है मेरी बेकार, अरे रे बाबा ना बाबा। कोशिश है मेरी बेकार, अरे रे बाबा ना बाबा। क्या कहना, क्या कहना। कुछ लोग इस तरह से हाथ बांधे बैठे हैं, सर्दी हमें भी लग रही है, आप हाथ खोलिए अपने। वैसे भी अच्छे लोगों की पहचान नहीं कि हाथ बांध के बैठे हैं। पढ़ती हूँ सुनिएगा गीत, आप बंद आपके हवाले करती हूँ, समाप्त करें। इरशाद। कि मैं एक कली प्यारी सी, मैं गुलशन की हरियाली, तू एक हर जाए भवरा, फिरता है डाली डाली, तेरी रग रग में अयारी, मैं लड़की भोली भाली, खुशबू जैसा। क्या कहना। तेरी बात बात में गाली, मैं साहिल तू मझधार, अरे रे बाबा ना बाबा। मैं तुझको सिखाऊं प्यार, अरे रे बाबा ना बाबा। वाह वाह वाह। एक बार जोरदार तालियां बजाकर बताइए कि मेरा गीत आप तक पहुंच रहा है। थोड़ा सा अगर आप भी जाग जाएं तो मुझ पर एहसान होगा। पढ़ती हूँ समाज की जगह। भाई साहब जाग जाओ, आप भी जाग जाओ थोड़ा सा। जी, इस गीत में ये जो बंद है ये तशबीह का बंद है। इसमें गाय से मुराद एक औरत को दी गई है। कहा जाता है कि औरत बहुत सीधी सादी होती है, और एक चीते से मुराद एक मर्द को दी गई है। बताया जाता है कि मर्द जो है बहुत चालाक होता है, चीता बहुत चालाक होता है। मैं पढ़ती हूँ समाप्त की जगह। कैमरे वाले भैया मुझको फोकस ना करके आप पीछे भाइयों को फोकस कर लीजिए, लगना चाहिए कि बिस्वा में मुशायरा हो रहा है। समाज की जगह। कि तू एक शिकारी के और मुझको ऐब लगाए, मेरे पांव में है जो घुंघरू, तूने ही मुझे पहनाए, वादों से मुझे बहलाए, तू झूठी कसमें खाए, एक दिन में सौ सौ बार, अरे रे बाबा ना बाबा। मैं तुझको सिखे बाबा ना बाबा। ये बंद भी बतौर खास पढ़ती हूँ समाज की जगह, सुनिएगा। कफील भाई मैं क्या बता सकती हूँ, मैं पढ़ती हूँ सुनिएगा। कि तेरी हर ना इंसाफी रहती है मेरी नजर में,
रहती है मेरी नजर में, माथे पे शिकन हो तेरे, क्या कहना, तो दर्द हो मेरे साथ में, बदले हैं कितने साथी तूने में दुनिया भर में, क्या कहना, मैं कैद रहूं तेरे घर में, वाह दोहरा है तेरा बाबा। बहुत बहुत शुक्रिया। आखिरी बंद आप सभी की जहमत है तमाम, आपने जो इतनी मोहब्बत देना प्यार इतनी दुआएं मुझे दी उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। पढ़ती हूँ समाप्त कीजिएगा। कि क्या साथ है तेरा मेरा, तू शाम है मैं हूँ सवेरा। अगर आप इस बंद को गौर से सुन ले तो शायद इसमें कुछ मजा है, तंजो मजा का आप इसको बंद कह सकते हैं। मैं पढ़ती हूँ क्योंकि तंज किया गया है तो उस तंज को अगर आप उस तंज पर नजर रखेंगे तो हो सकता है कि शायद आप भी इस बंद से लुत्फंदोज हो। पढ़ती हूँ समाप्त करें कि क्या साथ है तेरा मेरा, तू शाम है मैं हूँ सवेरा। क्या साथ है तेरा तेरा, बसती बसती डेरा, तू एक फेराई पंछी, हर शाम पे तेरा बसेरा, और मुझ पर ये पाबंदी, मैं नाम जपूं बस तेरा। वाह वाह। तू चाहे बीवियां चार, अरे रे बाबा ना बाबा, मैं तुझको सिखाऊं प्यार, अरे रे बाबा।